देखिए ये है रेन लिली की पिम चैम्पो वैरायटी और देखिए कितनी अच्छी पिंक कलर के इन पे फ्लावर आते हैं और कितना अच्छा पैटर्न लगता है। तो ये भी बहुत ही अच्छा कलर है और देख सकते हैं नीचे मैंने इनकी पत्तियां काट रखी है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर इनके जो है ब्लूम करें। तो रेन लिली जो है बारिश की सीज़न में ही भर भर के फ्लावरिंग करता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग लेने के लिए आपको ये काम करना होता है। इनकी लीव्स को कट करते रहिए और बारिश के पानी में खुली जगह पे रखिए, धूप ज़्यादा से ज़्यादा इनको मिले।